देखो शाम के 6 बजने वाले हैं और अभी देखो कितना प्यारा मौसम हो रहा है। दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी थी, अब तेज़ हवा चल रही है और आसमान पर बादल छा रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि अभी बारिश आने वाली है। बहुत ही ठंडी हवा चल रही है और मैं अपनी छत पे हूँ और बहुत ही मज़ा ले रही हूँ ठंडी ठंडी हवा का। वाह, देखो कितने तेज़ आंधी